नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे अगर आप अपने लैपटॉप को चार्ज में लगाते हो और जैसे चार्ज में लगाते हो और वहाँ पे आपका हमिंग साउंड आना शुरू हो जाता है या फिर कुछ इस तरह आवाज़ आना शुरू हो जाता है, जो भी बोलते हो और फिर रिटर्निंग आना लगता है, तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हो इस वीडियो पे आपको हम यही बताएंगे। दोस्तों बता दें कि अगर आप इस तरह बहुत सारे टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। चलिए वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों बता दें कि अगर आप विंडो 11 आपका लैपटॉप है ऑपरेटिंग सिस्टम, और उसमें जैसे आप चार्ज को मतलब जो पिन है वो लगाओगे और यहाँ पे पूरा बीप का साउंड आने लगता है, आपका हमिंग का साउंड आने लगता है, तो उसे कैसे ठीक करोगे इस वीडियो को पूरा देख लेना है। सबसे पहले यहाँ पे जो है साइड में आप यहाँ पे जो इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे इस तरह स्टार्ट का, तो आपको इस पे स्टार्ट पे टैप करना है। और जैसे स्टार्ट पे टैप करोगे तो ऊपर में यहाँ पे सर्च फॉर ऐप सेटिंग एंड डॉक्यूमेंट लिखा हुआ आएगा, तो यहाँ पे आपको इस तरह एक बार टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है कंट्रोल CAN। जैसे आप CAN लिखोगे तो यहाँ पे कंट्रोल पैनल लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको इस पर टैप कर देना है। जैसे इस पर टैप करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा आपका। हो सकता है सिस्टम में इस तरह पहले जो होगा इस तरह लिखा हुआ आएगा यहाँ पे, तो आपको व्यू वाई पे इस तरह जो है सेक्शन यहाँ पे टैप करके आपको यहाँ पे स्मॉल आइकन पे टैप कर देना है। इस पर जैसे आप ओके करोगे तो उसके बाद अगला जो स्टेप है इस तरह पूरा आ जाएगा पूरा इंटरफेस। और यहाँ पे आपको क्या करना है, जो साउंड लिखा होगा यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे साउंड लिखा होगा इस तरह, आपको साउंड पे क्लिक करना है। जैसे आप साउंड पे क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे प्लेबैक, रिकॉर्डिंग, साउंड, कम्युनिकेशन लिखा हुआ आएगा। सबसे पहले यहाँ पे प्लेबैक जो लिखा है इस तरह, यहाँ पे इस पर हल्का सा यहाँ पे टैप करोगे साउंड पे तो इस तरह आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे देखना है कि जो प्लेबैक जो आ रहा है साउंड वो कैसे आ रहा है, तो मैं जरा सा आपको एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। तो इस पर यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे जो लिसन लिखा होगा, ये देखिए यहाँ पे प्लेबैक पे इस लिखा होगा यहाँ पे। अब आपको रिकॉर्डिंग पे जाना है और यहाँ पे डिजिटल माइक्रोफोन लिखा होगा। आप इस तरह का जो सिंबल है इस तरह सिंबल आपका सिस्टम में आ जाएगा, उस पर आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे में कॉन्फ़िगरेशन स्पीच ऐसा लिखा होगा। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में प्रॉपर्टीज़ लिखा हुआ आता है, तो आपको प्रॉपर्टीज़ पे टैप करना है। ये जो प्रॉपर्टीज़ है इस पर ओके करोगे। अब आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में देखना है, यहाँ पे डिवाइस यूजेज जो लिखा हुआ है यहाँ पे, ये जो है ये आपका एनेबल होना चाहिए, तो ये ऐसे आप एनेबल रखना है आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे लिसन लिखा हुआ आएगा, लिसन पे टैप करना है और यहाँ से आपका यहाँ पे इस तरह रनिंग लिखा होगा इस तरह, यहाँ से इस तरह, तो आपको क्या करना है, ये सब डिसेबल कर देना है। पहला जो हो गया ये डिसेबल कर दोगे। उसके बाद यहाँ पे प्लेबैक वाला जो सेक्शन है स्पीकर लिखा होगा, इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे टैप करना है और यहाँ पे जो लेवल है ये सब को कुछ नहीं करना है, ठीक ना। और यहाँ पे ये सब करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ठीक। अब आपको यहाँ पे रिकॉर्डिंग वाला जो सेक्शन था यहाँ भी मैंने आपको बता दिया कि प्रॉपर्टीज़ पे जाके इसे डिसेबल, ये जो इसे इस तरह रहने देना है और लिसन वाला जो सेक्शन है यहाँ पे डिसेबल कर देना है आपको, ठीक। और आपको इस पर कुछ नहीं करना है और आपको ओके कर देना है, फिर से ओके कर देना है। ओके करने के बाद जो आपका साउंड जो हमिंग वाला जो आ रहा था वो डिसेबल हो जाएगा। तो इस तरह अगर आपका विंडो 11 डेल लैपटॉप है, कोई भी जो लैपटॉप है उसमें अगर इसका साउंड आ रहा है चार्ज लगाने के बाद, तो उसे आप ठीक कर सकते हो। और अगर नहीं होता है या फिर हो जाता है तो आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया वीडियो लाइक कर देना। इस तो और भी टेक्निकल वीडियो देखना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। फिर मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।